हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज के वीडियो में बताएंगे कि खांसी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। अगर आपको बोलना हो खांसी को इंग्लिश में तो आप क्या बोलोगे, खांसी का इंग्लिश नेम क्या है। तो आपको बता दें कि खांसी को इंग्लिश में कफ कहते हैं, COUGH, कफ। तो खांसी की इंग्लिश होती है कफ। अगर आपको खांसी को इंग्लिश में बोलना है तो आप बोलोगे कफ। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही। वीडियो को लाइक, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।